तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटिव। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरे पास हीरो कंपनी का स्प्लेंडर प्लस बाइक है और ये बाइक आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसके डिस्प्ले पर आपको दिखला रहे हैं 32,314 किलोमीटर ये बाइक चला हुआ है। और इस बाइक में इंजन से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है। इस तरह का साउंड आने का बाइक में 4-5 प्रॉब्लम है। मेरे वीडियो में एंड तक बने रहेगा, स्टेप बाय स्टेप आपको हम प्रॉब्लम बतलाएंगे। इंजन का ऐसा साउंड आने का क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है, इन सभी चीज़ों पर आप लोग ध्यान नहीं देते हैं। इसके कारण से बाइक में क्या होता है, इंजन का बहुत ज़्यादा साउंड आने लगता है। तो सबसे पहले आपको हम बाइक को स्टार्ट करके दिखला रहे हैं कि इंजन के साउंड कैसा है। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा आप लोग कमेंट कर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स चलिए हम बाइक को अभी स्टार्ट करके आपको दिखला रहे हैं। देखिए बाइक प्रॉपर स्टार्ट हो गया और इंजन से आपको देखिए कैसा साउंड आ रहा होगा। तो फ्रेंड्स आपने देख लिया कि इंजन से किस तरह का साउंड आ रहा है। हम बाइक को कर रहे हैं बंद और आपके स्टेप बाय स्टेप बतला रहे हैं ऐसा साउंड बाइक में किस प्रॉब्लम से आ जाता है। इंजन में साउंड आ जाता है, इसका मेन 3-4 प्रॉब्लम है जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सबसे पहले हम बात कर लेते कि आप बाइक का गलत ड्राइविंग करते हैं। जिस टाइम आप बाइक का ड्राइविंग करते हैं उस टाइम आप क्या करते हैं, जैसे कि ब्रेकर आ गया, गड्ढा आ गया, बाइक जो गियर में उसी गियर में बाइक को एक्सीलेटर तान दिए। उससे क्या देखिए धक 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 करते करते बाइक का जो है तो पिस्टन से और क्रैंक से साउंड आने लगता है। ये किस चीज़ का साउंड है ये भी आपको हम बतलाएंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो में एंड तक बने रहे, वीडियो कहीं से भी आप लोग स्किप नहीं कीजिएगा। इस बाइक में जो है सो उसके बाद क्या हो गया कि आप लोग जब बाइक को ड्राइव करते हैं तो एक बार क्या है तो पूरा एक्सीलेटर दे दिए, बाइक को पूरा थ्रोटल खींच दिए, कुछ देर चलने के बाद फिर बाइक का रेस कम कर दिए, फिर थ्रोटल दिए। बाइक में इस तरह झटका आ जाता है। बाइक में जैसे हम लोग बाइक को ड्राइव करते हैं झटका आने लगता है, आगे पीछे धक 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 करने लगता है। इसके कारण से बाइक में इंजन में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाता है। बाइक का टाइम टू टाइम सर्विस नहीं करवाते हैं। इसकी इंजन ऑयल चेंज करवा लिए इस वक्त 2000 किलोमीटर, फिर 4000 चला दिया, अभी तक इंजन ऑयल नहीं चेंज किए। इस सब के प्रॉब्लम से आप लोग लापरवाही कर देते हैं बाइक में और इंजन आपका हो जाता है ख़राब। बाइक में आप गलत इंजन ऑयल का यूज कर देते हैं, जैसे कि डुप्लीकेट इंजन ऑयल हो गया, कॉपी इंजन ऑयल आ गया। सभी इंजन ऑयल आप लोग बाइक में डाल देते हैं। कुछ दिन बाइक चलने के बाद इंजन ओवर हीटिंग होने लगता है और इंजन से साउंड आने लगता है। कि हम जब ड्राइव करते हैं जिस टाइम बाइक को तो कहीं ना कहीं रोड पे तो आपको स्पीड ब्रेकर देखा ही होगा, मिला ही होगा। जैसे हम ब्रेकर में बाइक को स्लो किए, बाइक को गियर कम नहीं करते हैं। मान लीजिए बाइक है 3 नंबर में है, 4 नंबर में है, उसी गियर में थोड़ा क्लच दबाए, बाइक को एक्सीलेटर दे दिए, बाइक चलने लगा। कुछ देर धक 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 करने के बाद बाइक प्रॉपर सही हो गया। लेकिन उस वक्त आप क्या करते हैं, आपको ये चीज़ नहीं मालूम है कि बाइक का इंजन खराब हुआ, लेकिन आप 4 गियर में बाइक को चला रहे हैं। ऐसा आपको नहीं करना है। जहाँ पे आपको स्पीड ब्रेकर आए, फिर रोड पे गड्ढा है, उस वक्त आपको गियर डाउन करना है। बाइक को हम अभी ड्राइव कर रहे हैं, बाइक फर्स्ट गियर लगाए, कुछ देर चला, बाइक में दूसरा गियर लगा दिए, फिर कुछ दूर जाने के बाद तीसरा गियर लगाए, फिर कुछ देर जाने के बाद चौथा गियर लगा दिए। कैसे? अब बाइक को हम लोग क्या करते हैं, उसी गियर में जब आप रोकते हैं तो उसी 4 नंबर में ही बाइक को हमने बंद कर दिया। बाइक को बंद कर दिया, फिर बाइक को स्टार्ट किया, फिर 4 नंबर में ही बाइक को क्या किया, बढ़ा दिए। बाइक को गियर हमने कम नहीं किया, 4 नंबर में बाइक को बढ़ा दिए। कुछ देर फिर खट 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 का साउंड आने लगा। धीरे धीरे वो साउंड बढ़ते बढ़ते बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है आपके इंजन में। साउंड कुछ दिन चलने के बाद साउंड वो बाइक में बढ़ जाता है। जिस टाइम आप बाइक का ड्राइव करते हैं उस टाइम आप बाइक जो गियर मांग रहा है, 2 नंबर में चल रहा है 2 नंबर में चलाइए, 3 नंबर में चल रहा है 3 नंबर में चलाइए। ये नहीं जरूरी है कि आप बाइक में 4 नंबर लगा दीजिए। इससे क्या है कि आपका बाइक बहुत जल्द इंजन खराब हो जाएगा, इंजन खुलवाने का आपको बाइक में प्रॉब्लम आ जाएगा। जैसे कि ये बाइक आप देख लीजिए 32,000 किलोमीटर चला हुआ है, बाइक का इंजन का इतना ज़्यादा साउंड आ गया है, इसका कस्टमर इस बाइक से परेशान हो गया इंजन साउंड को लेकर। देखिए ये है मेरे पास हेयरिंग टूल्स, इससे हम इंजन का साउंड चेकअप कर सकते हैं। चलिए हम बाइक को स्टार्ट करके इंजन का साउंड चेकअप कर रहे हैं। बाइक को आपको स्टार्ट कर देना है, उसके बाद इसको ब्लॉक के अंदर इसको फिक्स कर देना है।
आप इस तरह से बाइक के इंजन के अंदर जो साउंड आते रहता है इंजन से, इस तरह आप बाइक का इंजन साउंड चेकअप कर सकते हैं इस आयरिंग टूल्स की मदद से। आपको प्रॉपर सही पता चल जाए कि बाइक के इंजन से किस चीज़ का साउंड आ रहा है, कहाँ से साउंड आ रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर इस हेयरिंग टूल्स को इंजन साउंड को चेकअप करने के लिए इस टूल्स को आप लोग परचेज करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से इसको परचेज कर सकते हैं। किट के अंदर जो रिंग पिस्टन लगा है, उस रिंग पिस्टन का साउंड है और क्रैंक का साउंड है। इसमें सबसे ज़्यादा साउंड है इंजन के अंदर, वो है पिस्टन का साउंड। बाइक को जब हम ड्राइव कर रहे थे उस टाइम बाइक ओवर हीटिंग होने के कारण से इस पिस्टन में साउंड आ गया है। ओवर हीटिंग होने का जो प्रॉब्लम से साउंड आ गया वो है इंजन का, बाइक में अंदर लोकल इंजन ऑयल इंस्टॉल कर दिया था, इंजन ऑयल ख़राब हो गया था। इसके कारण से बाइक में ओवर हीटिंग होने के कारण पिस्टन से एक टन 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 खटखट का जो साउंड आ रहा है वो रिंग, इस ब्लॉक किट के अंदर में जो रिंग पिस्टन लगा है उसका साउंड आ गया है। और दूसरा जो है इसका क्रैंक का साउंड है। देखिए बाइक बिल्कुल, यहाँ पे बाइक के अंदर से धुआं नहीं आ रहा है, व्हाइट स्मोक बिल्कुल नहीं कर रहा है बाइक। अभी बाइक का इंजन प्रॉपर सही है, सिर्फ और सिर्फ बाइक के अंदर इंजन में साउंड आ गया है। यहाँ पे नॉर्मली इससे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा बाइक में, सिर्फ और सिर्फ आपको इंजन का साउंड ख़राब देखने को मिलेगा, साउंड सुनने में आपको ख़राब लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप इस तरह का प्रॉब्लम है तो आप इंजन का काम करवा लीजिए, बाइक आपका प्रॉपर सही हो जाएगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में।